मुझे पता चला है कि हमारे रेलवे स्टेशन पे इतनी चोरी हो रही है। क्यों हो रही है इतनी चोरी यहाँ पे? क्या कर रहे हो तुम? मुझे शाम तक पूरा रिजल्ट चाहिए, क्या हो रहा है यहाँ। ओके सर। वो इनके बारे में बोल रहा था साहब जी ने, ये है वे चोर। अभी बताता हूँ साहब जी को जाकर, चोर है यहाँ पर। सर उन चोरों का पता लग गया। पूरा गैंग का गैंग एक जगह पर बैठा हुआ है। कहाँ है? चलो दिखाओ मुझे। चलो सर। सिद्धू मूसेवाला। सर ये रहे चोर। अरे कैसे बैठे हो तुम यहाँ पे? तुम्हें पता है यहाँ बैठना कानूनी जुर्म है। आधार कार्ड कहाँ है तुम्हारा? जी आधार कार्ड तो है नहीं जी, एटीएम कार्ड। बैंक में खाता है। बैंक में क्यों कहूँ? मैं तो अपने घर कहूँ। अरे राशन कार्ड है तेरा? राशन कार्ड देख के शादी करवाएगा मेरी। चलो रेलवे ऑफिस चलो। क्यों भाई? नौकरी दी बाबा काम। जब तुम्हारे पास कोई कागज ही नहीं है, कम से कम टिकट तो वाला टिकट दिखाओ। ना फिर ना टिकट दे दो। यार टिकट दे मांग दो, रहे दे हैं, दो, टिकट दे दे दो। ले टिकट। हमने सर इनके पास से सिर्फ टिकट ही तो मांगा था, नहीं कि लुगाइयों का नंबर थोड़ी मांग लिया हमने। गाइस वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो।